welcome back to PVN online class. How are you? I hope you all are fit and fine. So let's start our English class. So students, today's our topic is phonic sound of E, and we have learned phonic sound of A. phonic sound of A के बारे में हम पढ़ चुके हैं. आई होप सो कि आप लोगों को अच्छे से अब फोनिक साउंड ए के बारे में समझ में आ गया होगा और मैंने उसकी एक्सरसाइज भी आपको करवा दी है. आज हम पढ़ेंगे फोनिक साउंड ऑफ ई, वोवल साउंड ऑफ ई, है ना. ई के बारे में पढ़ेंगे तो इसके कुछ वर्ड्स मैं आपको पिक्चर के थ्रू भी समझाऊंगी और ऐसे भी समझाऊंगी कि उसमें ई साउंड भी आ रहा है आएगा और ई वोवल भी होना चाहिए. वो क्या होते हैं, कौन से वर्ड होते हैं, ई साउंड के वर्ड होते हैं. ठीक है, ये एक्सरसाइज आपकी बुक में चैप्टर 3 है और आपकी बुक में पेज नंबर 9 पर दिया हुआ है और इसके वर्ड्स 9 और 10 दोनों पर दिए हैं. तो आप उनको अच्छे से बेटा रीड करना, बार बार बोलना, इससे आपको पता चले इसमें ई साउंड आ रहा है कि नहीं आ रहा है, ई वोवल आ रहा है कि नहीं आ रहा है. ठीक है, तो देखिए फर्स्ट पिक्चर, विच इज दिस पिक्चर. इसकी पिक्चर है ये पिक्चर, तो आप आइडेंटिफाई आराम से कर लेते हो. बियर. अब आप बोलो बियर, जैसे आप बोल रहे हो इसमें साउंड किसका आ रहा है, यस ई साउंड आ रहा है ना, बियर. तो बियर में कौन सा साउंड आ रहा है बेटा, ई साउंड आ रहा है ना, बियर. तो बियर की स्पेलिंग देखिए, बी ई ए आर, बियर. अब इसमें साउंड तो ई का आ रहा है लेकिन वोवल ई और ए दोनों है, लेकिन ए इसमें साइलेंट रहता है. तो जब हम इसका उच्चारण करेंगे, जब इसको बोलेंगे तब इसमें साउंड आएगा बियर, ई साउंड आ रहा है. नेक्स्ट पिक्चर देखिए, इसकी पिक्चर शो हो रही है आपको, इसमें भी साउंड आएगा. बोलकर देखिए, यस पियर. पियर क्या मीन्स नाशपाती, है ना, हिंदी में इसको बोलते हैं. तो पियर दिख रहा है ना आपको, इसमें भी ई साउंड आ रहा है. स्पेलिंग क्या होती है पियर की, देखिए पी ई ए आर. इसमें भी देखिए ए है और ई, वोवल दोनों है, बट इसमें साउंड किसका आ रहा है, हम पढ़ के आ रहे हैं फोनिक साउंड ऑफ ई. साउंड ई का आना चाहिए पियर और ई वोवल उसमें होना भी चाहिए, तो पियर. ठीक है, नेक्स्ट देखिए, किसकी पिक्चर शो हो रही है आपको, यस वेल. कुआ बोलते हैं जिसको हिंदी में, वेल. इसमें देखिए ई वोवल है, इसमें बोलने में थोड़ा सा ए भी आ रहा है, वेल. तो वेल देखिए, वेल की स्पेलिंग डब्ल्यू ई एल एल. देखिए इसमें ई वोवल आ रहा है ना, वेल. ठीक है, नेक्स्ट देखिए बेल. क्या दिख रहा है आपको, बेल. इसमें भी ई वोवल है, ध्यान से देखिए, बी ई एल एल, ई वोवल है ना. ओके, नेक्स्ट पिक्चर देखिए, किसकी शो हो रही है आपको, यस जीप. किसकी पिक्चर है ये, जीप. इसमें ई साउंड आ रहा है ना, जीप, है ना. तो जीप की स्पेलिंग क्या होती है, जे ई पी. इसमें दो बार आ रहा है ई और साउंड भी ई का है, तो इसमें ई वोवल है ना, जीप. ओके, नेक्स्ट पिक्चर देखिए, शिप. क्या है ये, शिप. स्पेलिंग देखिए शिप की, एस एच ई पी, शिप. इसमें भी किसका साउंड आ रहा है, ई का साउंड आ रहा है और ई ही इसमें वोवल है, शिप, है ना. नेक्स्ट देखिए, किसकी पिक्चर शो हो रही है आपको, टेंट. टेंट की स्पेलिंग क्या होती है, टी ई एन टी. इसमें देखिए ई वोवल है ना, टेंट. ओके, तो ये कुछ वर्ड्स मैंने आपको लिखवाए. इसके अलावा भी बहुत सारे होते हैं, बेट जैसे कि बेटा, लाइक, पेन, नेट, है ना. बहुत सारे ई साउंड के वर्ड्स होते हैं जो आपकी बुक में दिए हुए हैं, और भी बहुत होते हैं, वियर, डब्ल्यू ई ए आर, वियर. ठीक है, तो ये आपकी बुक में दिए हुए हैं पेज नंबर 9 एंड 10 पर. तो आप उनको बार बार रीड कीजिए
ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए। ओके स्टूडेंट्स, थैंक यू।